अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। ठीक है, सो इन टुडेज वीडियो आई विल बी अनबॉक्सिंग अ दराज पार्सल। ठीक है, दराज का एक पार्सल मैंने मंगवाया था विच इज़ टाइप सी चार्जिंग केबल। ठीक है, फ़ोन को मैं चार्ज करा था, मेरी जो उसकी ओरिजिनल वायर थी वो ख़राब हो गई थी। थोड़ा रफ एंड टफ यूज़ कर लिया था मैंने, थोड़ा रफ एंड टफ नहीं बोलूँगा, रफ़ यूज़ कर लिया था मैंने। ठीक है, तो उसके अंदर की वायरिंग थोड़ा सा मसला आ रहा था और बहुत तंग करी थी। फिर मैंने अपने फादर के फ़ोन का चार्जर ले लिया था विच वॉज नॉट 8। अब वो महंगा चार्जर है तो मुझे वो वापस करना ही करना था। मैंने कहा मैं नया ऑर्डर कर लूँ केस, तो मैं आपको चार्जर वापस कर दूँगा। सो दिस इज़ द ऑर्डर और इसकी जो प्राइस है इट सेज़, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा आ रहा होगा आपको, 328 इसकी प्राइस है। ठीक है, और 328 ओरिजिनल जो थी तकरीबन 210 रुपीज़ की थी, कुछ 119 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेस लगे इसके अंदर। ठीक है, तो डिलीवरी चार्ज काफ़ी ज़्यादा होते हैं और तो उसको अनबॉक्स करते हैं। और इधर फिर से हमारे पास कोई कैंची वगैरह नहीं है तो हम खींच के अनबॉक्स करेंगे। ठीक है, उसका अलग मज़ा होता है मैं बता रहा हूँ। और अच्छा जी, खुल जा समथिंग मच लेटर। और सर आपको बता चलूँ गाइस कि बहुत वीडियोज़ आने वाली हैं और मेनली खास तौर पर दराज के अनबॉक्सिंग की भी और फर्दर काफ़ी वीडियोज़ आने वाली हैं। एंड नेक्स्ट वीक के एंड में और खुल के बाद नेक्स्ट वीक के एंड में व्लॉग्स वगैरह भी आ रहे हैं। भाई इन चीज़ों की बात बाद में करते हैं। लेट्स सी द केबल। तो इस पैकेजिंग में केबल आई है, कुड भी इम्प्रूव यार, थोड़ी अच्छी पैकेजिंग वगैरह करते तो एक और सजेस्टर रखता है कि प्लास्टिक के शॉपर में पैकिंग कर दी है, मगर वायर काफ़ी थिक लग रही है। लेट मी शो यू। ठीक है, इसमें ऐसे जल्दी से खोलता हूँ मैं। वायर एक तो ब्रेडेड है। ठीक है, तो इट्स अ ऑलवेज प्लस पॉइंट जब वायर ब्रेडेड होती है। और ये इसके ऊपर कोई रबर बैंड चढ़ा हुआ है, मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, उतारते हैं। और लेंथ कम है गाइस, लेंथ काफ़ी कम है। लेट मी टेल यू कि इसकी जो या काफ़ी कम है या सही है, जो स्वावी की ओरिजिनल केबल लेंथ मैं आपको बताता हूँ कितनी है। हम चेक करते हैं कितना साइज़ है। ओके, अच्छा जी गाइस, तो ये ओरिजिनल केबल है। ठीक है, ये, और अब यहाँ पे हालात देख सकते हैं, टेपों से काम चला के हो कर रहा था, मैं काम चला रहा था और एक काफ़ी बाय द वे डर्टी भी हो चुकी है। ठीक है, यू कैन सी दिस, और यहाँ भी टेप लगी हुई है, तो बुरे हालात है इसके। और अगर हम इसके लेंथ को चेक करें कि कितनी है, तो इसको यहाँ पर हम फैलाते हैं। ठीक हो गया, बाजू घूमी जा रही है, इसको फैलाते हैं और इसको भी फैलाते हैं। एंड लेट्स सी हाउ मच आर दे। यहाँ पर बस रखते हैं। ठीक है, अच्छा इसको मैंने यहाँ पे ऐसे रख लिया और इसको, हाँ जी गाइस, तो केबल इज़ स्मॉल, आप देख सकते हैं थोड़ी स्मॉल है। एंड आई वुड बी रिकमेंडिंग कि इससे थोड़ी बड़ी होनी चाहिए थी। डैट इज़ नॉट अ गुड साइन, बट अभी आपको मैं और चीज़ बताता हूँ। यहाँ से देखिए मैंने बराबर रखी हुई है। ठीक है, और यहाँ से इट इज़ कंसिडरेबली स्मॉल, आई वुड से 2.5 इंचज़ या 2 इंचज़ तक तो कम है। ठीक है, तो वैसा करते हैं, इस केबल को करते हैं साइड पे। और आई नो एक्सपोजर का थोड़ा बस मसला आ रहा है एंड आई होप कि ये सही हो जाए एक टाइम में। मैं यहाँ पे फोकस लॉक कर लेता हूँ। ठीक हो गया, तो अब एक्सपोजर का मसला इतना नहीं आएगा। और अब केबल की बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी टेल यू, ये केबल ब्रेडेड है और काफ़ी हाई क्वालिटी लग रही है। इसको मैं आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ। कैमरा अगर मेरा फोकस कर ले, आई होप से फोकस थोड़ा बहुत कर ही लिया होगा। ठीक है, ये पूरा रबराइज्ड हुआ है, तो डेफिनेटली एक चीज़ बताने वाली बनती है, विच इज़ दैट कि केबल की क्वालिटी बहुत अच्छी लग रही है, बहुत अच्छी लग रही है केबल की क्वालिटी। और मेरा फ़ोन ही है जो टाइप से चार्ज होता है, मेरे मामा का फ़ोन है वो माइक्रो यूएसबी से चार्ज होता है, तो मैं मामा के फ़ोन में शिफ्ट करता हूँ कैमरा। ठीक है, और उसमें कैमरा क्वालिटी थोड़ी सी कम अच्छी हो, कितना को बता दूँ। ठीक है, और फ़ोन को चार्ज करके चेक करते हैं कि सही चार्ज वर्ज कर या नहीं। अच्छा जी गाइस, तो ये मेरा फ़ोन आ गया। ठीक है, और मैंने ये वायर कनेक्ट कर ली है, वहाँ से टाइप ए कनेक्ट कर लिया है और हेयर इज़ टाइप सी। और ये मेरे मामा के फ़ोन से रिकॉर्ड हो रहा है और पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि ये फ़ोन ज़्यादा अच्छा कलर्स रिकॉर्ड कर रहा है। कलर्स मेरे हुआवे ऑन लेटेस्ट के कलर्स वगैरह बहुत अच्छे हैं। मुझे अपने फ़ोन के जो कैमरा के कलर्स वो कम अच्छे लगते हैं। अच्छा, लेट मी टेल यू कि मेरे फ़ोन की थोड़ी कस्टमाइजेशन की चीज़ें भी आने लगी हैं, तो सो स्टे ट्यून्ड गाइस लिटरली, क्योंकि बहुत मज़ेदार वीडियोस आएंगी और व्लॉग भी आ रहे हैं। ठीक है,
और यहाँ पे ये आ गया फ़ोन और ये केबल। सो लेट्स सी ये चार्ज होता है या नहीं। एंड हेयर इट इज़ चार्जिंग एंड आई थिंक सो ये स्लो चार्ज कर रहा है या नहीं कर रहा। आई थिंक सो स्लो चार्ज थोड़ा सा कर रहा है, क्योंकि जब तेज़ चार्ज करता है तो ये बबल्स होते हैं और थोड़े स्पीड में ज़्यादा निकलते हैं, मतलब कि ट्रांसफ़र जो हो रहे होते हैं थोड़े और तेज़ हो रहे हैं। लेट मी शो यू किस तरह हो रहे होते हैं। अच्छा जी गाइस, तो मैंने वापस से ना ये कनेक्ट कर लिया है और ये मेरा अब अपनी जो पुरानी वायर चार्ज करती है, मगर थोड़ा एंगल शेंगल बनाना पड़ता है फिर चार्ज होता है। तो मैं आपको उसमें चार्ज करके दिखाता हूँ ये कितनी देर में चार्ज होगा। यू कैन सी दिस गाइस, ये थोड़ा कंसिडरेबली फास्ट शो कर रहा है, ठीक है। और ये मेरा फ़ोन चार्जिंग से रुक गया, ये रुक गया। इसकी वजह से मैंने नहीं केबल ख़रीदी। सो ये भी फिर स्लो ही चार्ज कर रहा है, या मेरा एनिमेशन का कुछ ऐसा हो हुआ है, मगर यस फ़ोन इज़ चार्जिंग, तो यही बात है। अच्छा जी गाइस, सो नो कैमरा क्वालिटी थोड़ी सी बहुत सफ़र करेगी, थोड़ी सी नहीं, और मैंने फोकस लॉक कर दिया है अपने पे, ठीक है। और एक केबल निकाल लेते हैं और इस केबल के ज़रिए फ़ोन को चार्जिंग भी लगा देते हैं अपने, ठीक है। तो ये दिस वाज द केबल, दिस इज़ द फ़ोन, here goes nothing and here it is charging and it is 42% right now। तो मेरा फ़ोन फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता, सैड टू से, तो 10 वॉट्स पर मेरा फ़ोन चार्ज होता है। और मज़ा बात यह है कि यस ये काफ़ी ड्यूरेबल है और इसकी जो ब्लेड केबल है वर्थ इट है मेरे ख्याल में, बहुत अच्छी। हाँ, रात के डिलीवरी चार्जेस जो है वो बढ़ते जा रहे हैं भाई, काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। 120 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेस लगे, ठीक है, और बाकी केबल 210 रुपीज़ तक की थी। सो ये बात है। एंड दिस वॉज द वीडियो। और मुझे पता है इतनी ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं थी, केबल की अनबॉक्सिंग थी, मगर आगे जो अनबॉक्सिंग आ रही है वो बहुत एपिक हैं, ठीक है। और एक अनबॉक्सिंग आ रही है विच कॉस्ट, ये तो 330 रुपये कॉस्ट करती थी, दैट अनबॉक्सिंग कॉस्ट 3500 रुपीज़, ठीक हो गया। वो आ रही है, कोई 500 की आ रही हैं, और एक अनबॉक्सिंग 1000 रुपीज़ की आ रही है। तो टिका के अनबॉक्सिंग्स आ रही हैं, सही है। आई होप यू एंजॉयड दिस वीडियो। अगर आपको पसंद आई तो डोंट फॉरगेट टू कमेंट, लाइक एंड सब्सक्राइब, ठीक है। हमारे सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं और काफ़ी तेज़ रेट से बढ़ रहे हैं, एंड आई वॉन्ट टू स्टे इन दिस, आई वॉन्ट टू स्टे सब्सक्राइबर्स इन दिस मैनर, कि उसी मैनर से बढ़ते रहें और वी कैन चेंज अ कम्युनिटी। और हम अच्छे व्लॉग्स बनाएं, टेक की वीडियोस बनाएं। मुझे टेक से बहुत है शौक है, मगर मेरे ख्याल में मुझे टेक की वीडियोस बनाने में इतना टाइम मेरे पास नहीं है। ज़्यादा मैं टेक की वीडियोस नहीं बनाता, टेक्नोलॉजी बेस्ड वीडियोस नहीं बनाता। मगर आप मुझसे टेक्नोलॉजी के मतलब कोई भी सवाल पूछें, ऐसा जवाब ना दिया ना, नाम बदल देगा जी हमारा, ठीक है। सो गाइज स्टे ट्यून्ड, multiple videos coming next week, around 6 to 7 videos are 110% done जो आएंगी नेक्स्ट वीक। और उनमें से 6 to 7 वीडियोस में से 3 to 4 डेज होंगे व्लॉग। व्लॉग क्या होगा वो आपको उसी टाइम उसी दिन पता चलेगा अगर आपने सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाया हुआ होगा। सो गाइस, दिस इज एफटी साइनिंग ऑफ। अल्लाह हाफिज़।